प्यारे बच्चों देखो डेयरी मिल्क चॉकलेट। डेयरी मिल्क चॉकलेट को हिंदी में डेयरी मिल्क चॉकलेट कहते हैं। यह मीठी और क्रीमी होती है। यह है डेयरी मिल्क चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो किटकैट चॉकलेट। किटकैट चॉकलेट को हिंदी में किटकैट चॉकलेट कहते हैं। ये वेफर वाली चॉकलेट है। ये है किटकैट चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो पर्क चॉकलेट। पर्क चॉकलेट को हिंदी में पर्क चॉकलेट कहते हैं। ये हल्की और कुरकुरी होती है। ये है पर्क चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो मंच चॉकलेट। मंच चॉकलेट को हिंदी में मंच चॉकलेट कहते हैं। ये कुरकुरी और स्वादिष्ट होती है। ये है मंच चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो 5 स्टार चॉकलेट। 5 स्टार चॉकलेट। 5 स्टार चॉकलेट को हिंदी में 5 स्टार चॉकलेट कहते हैं। ये चिंग और मीठी होती है चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो स्निकर्स चॉकलेट। स्निकर्स चॉकलेट को हिंदी में स्निकर्स चॉकलेट कहते हैं। इसमें मूंगफली होती है। ये है स्निकर्स चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो मार्स चॉकलेट। मार्स चॉकलेट को हिंदी में मार्स चॉकलेट कहते हैं। ये कैरमल वाली होती है। ये है मार्स चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो गैलेक्सी चॉकलेट। गैलेक्सी चॉकलेट को हिंदी में गैलेक्सी चॉकलेट कहते हैं। यह बहुत सॉफ्ट होती है गैलेक्सी चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो सिल्क चॉकलेट। सिल्क चॉकलेट को हिंदी में सिल्क चॉकलेट कहते हैं। यह मुंह में घुल जाती है। यह है सिल्क चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो बोर्नविल चॉकलेट। बोर्नविल चॉकलेट को हिंदी में बोर्नविल चॉकलेट कहते हैं। ये डार्क चॉकलेट होती है। ये है बोर्नविल चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो मिल्की बार चॉकलेट। मिल्की बार चॉकलेट को हिंदी में मिल्की बार चॉकलेट कहते हैं। ये सफ़ेद चॉकलेट होती है। ये है मिल्की चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो टोब्लॉन चॉकलेट। टोब्लॉन चॉकलेट को हिंदी में टोब्लॉन चॉकलेट कहते हैं। ये त्रिकोण आकार की होती है। ये है टोब्लॉन चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो फेरेरो रोचर चॉकलेट। फेरेरो रोचर चॉकलेट को हिंदी में फेरेरो रोचर चॉकलेट कहते हैं। ये गोल और ख़ास होती है। हे फेरेरो रोचर चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो किंडर जॉय चॉकलेट। किंडर जॉय चॉकलेट को हिंदी में किंडर जॉय चॉकलेट कहते हैं। इसमें खिलौना भी होता है। हे किंडर जॉय चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो टेम्पटेशंस चॉकलेट। टेम्पटेशंस चॉकलेट को हिंदी में टेम्पटेशंस चॉकलेट कहते हैं। ये अलग अलग फ्लेवर में मिलती है। हे टेम्पटेशंस चॉकलेट। प्यारे बच्चों हे देखो क्रंच चॉकलेट। क्रंच चॉकलेट को हिंदी में क्रंच चॉकलेट कहते हैं। ये कुरकुरी होती है। ये है क्रंच चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो जेम्स चॉकलेट। जेम्स चॉकलेट को हिंदी में जेम्स चॉकलेट कहते हैं। ये रंग बिरंगी होती है। ये है जेम्स चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो चॉकलेट। चॉकलेट को हिंदी में एम चॉकलेट कहते हैं। ये छोटे छोटे रंगीन होते हैं। एम चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो चोको पाई चॉकलेट। चोको पाई चॉकलेट को हिंदी में चोको पाई चॉकलेट कहते हैं। यह नरम और मीठी होती है। चोको पाई चॉकलेट। प्यारे बच्चों देखो हर्शी चॉकलेट। हर्शी चॉकलेट को हिंदी में हर्षस चॉकलेट कहते हैं। यह बहुत स्वादिष्ट होती है। यह है हर्षस चॉकलेट। आज हमने 20 चॉकलेट के नाम सीखे।